भाई आज आपको ये वाली लाट दिखानी है। अनम के साथ आज हमारी वीडियो बनने वाली है। ओरिजिनल जानवर दिखाने हैं, तोता शेफ वाला है। तो वीडियो की पहले अहम झलकियाँ आपको थोड़ी सी दिखाते हैं जी। आज आपका दिल खुश करने के लिए फिर अनम के साथ भी हम अपनी वीडियो बनाएंगे। तो ये आप लोग चेक कर लें सर जी, जो भाई लेना चाहे आप रब्ता करें। चला थोड़े चला ये पहले आज मैं पहले आपको मैंने कहा चला, फिर आके दिखाते हैं, फिर बांध के एक एक करके दिखाएंगे। ये देखें आज आपको ये वाले जानवर दिखाने मेरे प्यारे भाई। थोड़ी सी चला के दिखाओ अहमद, ये देख लें। अभी आए जी दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो सब दोस्त? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे अल्लाह पाक के रहम करम और फजल के साथ। प्यारे भाइयों, आज की वीडियो का स्टार्ट करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। फ्रंट कैमरे में तो माशाल्लाह से जानवर आपको नज़र आ रहे होंगे, बहुत ही खूबसूरत और आउट क्लास आज आपको जानवर दिखाने हैं माशाल्लाह से, तोता शेफ वाले। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह से आप दोस्तों की गुड़िया भी आपके साथ है, मेरी प्यारी अनम अल्हम्दुलिल्लाह से। क्योंकि दोस्तों के कमेंट आ रहे थे कि शादेब भाई अनम की वीडियो लाजमी बनाया करें। तो ये मेरे प्यारे भाई फ्रंट कैमरे में आपको ये जानवर नज़र आ रहे होंगे, तोता शेफ वाले जानवर है। आज आपको बकरियां दिखानी है अल्हम्दुलिल्लाह से, गोट फार्मिंग वाले जानवर हैं। क्योंकि दोस्तों की फरमाइश हो रही थी कि शादेब भाई बकरियां लाजमी दिखाएं। पिछली बार आपने कलर वाले जानवर दिखाए थे, वो हमारे दोस्तों सेल हो गए थे। कल हमारे बकरे भी थे, अब वो भी अल्हम्दुलिल्लाह से सेल हो गए हैं। तो कार्गो की सर्विस हमारी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। तो गुड़िया आज आपको कुछ कहना चाहती है। गुड़िया बोलो बाबा, अगर लाइक करें। हाँ क्यों आदि पे चाचू को अगर लाइक करें ना, सही सी आग ना। तो दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। इंशाल्लाह से हम आपके लिए मज़ीद अच्छी वीडियो लेकर आएंगे। तो कल दोस्त कमेंट कर रहे थे कि शादेब भाई आप लाइक और कमेंट ज़्यादा कहते हैं, तो मादरत चाहता हूँ भाई, आइंदा नहीं कहेंगे यार। अगर आपको हमारी बात बुरी लगी हो तो अभी आए जानवर आपको बाई कैमरे से जानवर दिखाते हैं। वीडियो बाय बाय करो चाचू को। चलें जी दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो। भाई अभी आपको बाइक कैमरे से जानवर दिखा रहा हूँ, बिल्कुल ही खूबसूरत और आउट क्लास चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह से। जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये आपको मिल जाएंगे। कार्गो अगर करवाना चाहते हैं, कार्गो मेरी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। तो मेरे प्यारे भाई आज अनम की तरफ से एक और ऑफ़र आने वाली है, बहुत ही ज़बरदस्त और प्यारी ऑफ़र है। जो भाई पहले रब्ता करेगा, आगे इनके चेहरे देख लें और क्वालिटी वाले माशाल्लाह से तोता फेस वाले। एक बकरा है अल्हम्दुलिल्लाह से, 12 बकरी हैं माशाल्लाह से, 11। ये मेरे प्यारे भाई आप लोग चेक कर लें, इनमें 1 2 3 4 5 6 7 8 जो है ना कन्फर्म गबन है। ये वाली 3 जो है ना ये अभी क्रॉस नहीं हुई, ये मैं आपको पहले बता। बाकी मेरे प्यारे भाई ये जो है ना 3 शेरा प्रिंट में, एक जो है ना अबलग प्रिंट में। बाकी ये वाला जो सेट है ना 1 2 3 4 5 6 7 8 वाला जो है ना ये राजनपुरी में है। ये देख लें, इसका हवाना देखें अभी से कितना हवाना बनाना शुरू कर दिया। एक मैंने बकरा राजनपुरी प्योर डाल के दिया आप दोस्तों को। इंशाल्लाह से जो भाई रब्ता करेगा, कार्गो की सर्विस भी हमारी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। जो रेट देने वाला निहायत ही मुनासिब। जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से, कार्गो की सर्विस भी हमारी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। वीडियो मुकम्मल देखनी है, एक एक करके भी दिखाऊंगा। इनकी जो एज है ना ये 8 जानवर हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों 9, ये तकरीबन 10 माह से लेकर 11 माह के हैं। ये जो 3 जानवर हैं ना ये तकरीबन 7 माह वाले हैं, ये भी क्रॉस नहीं हुए। इन्हीं के लिए मैंने एक बकरा आपको दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह से। अगर ये आप लोग 8 अलग लेना चाहेंगे तो इनकी भी प्राइस मिलेगी। मैं आपको एक साथ लाट का रेट बता दूंगा। अगर आप लोग अलग लेना चाहेंगे तो वो आपको व्हाट्सएप पर मिलेंगे। नंबर हमारे मौजूद होते हैं, आप उन नंबरों पर रब्ता करें। सुन्नत नबी अल्हम्दुलिल्लाह से, ये आप लोग चेक कर लें। आगे इनके चेहरे देख लें, दोबारा आपको इनके चेहरे दिखाता हूँ, इनकी क्वालिटी देखें। तोता शेप में ओरिजिनल जानवर, ऐसे जानवर आपको कोई नहीं दिखाएगा। डेरा गाजी खान में अल्हम्दुलिल्लाह से बांध के एक एक करके मेरे प्यारे भैया आप लोग चेक कर लें। ये जो तो ये जो है ना शेरा प्रिंट वाले माशाल्लाह से तोता शेप वाले ये भी हैं, बहुत ही खूबसूरत और आउट क्लास चीज़ें। ये देख लें अल्हम्दुलिल्लाह से। अभी एक एक करके अहमद को बोलता हूँ आपको दिखा ले, ताकि चीज़ों के सही माने में आपको समझ हो सके। ये मेरे प्यारे भाई नंबर 1 पे फीमेल आ रही है, इसका नाक देखें, बिल्कुल ही आउट क्लास चीज़ है। इस तरह की चीज़ें मंडी में कम से कम 40 से 45 हज़ार रुपये मांगते हैं, लेकिन आज आपका भाई आपको एक तोहफे देगा अल्हम्दुलिल्लाह से, नायाब तोहफे। निहायत ही मुनासिब सेट होगा 12 जानवरों का। जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से, कार्गो की सर्विस भी हमारी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। सही सी नकोड़ा निकाल। ये नंबर 1 पे आ रही है। अभी आपको 2 नंबर वाली भी दिखाता हूँ, जो बकरा है वो भी आपको दिखाऊंगा। ये आप लोग चेक कर लें, इसकी क्वालिटी और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। ये देखें मेरे प्यारे भाई, ये चीज़ें होती हैं शादेब गोट फार्म पर। ये नंबर 1 पे आ रही है, प्योर गुलाबी झालर वाली चीज़ है। अभी तकरीबन ये 2 दांत भी नहीं हुई, अभी खीरी है माशाल्लाह से। ये नंबर 1 पे आ रही है। अभी आपको 2 नंबर वाली दिखा देता हूँ। ये दोस्तों आ रही है नंबर 2 पे। ये दोनों माशाल्लाह से बहनें हैं, बिल्कुल ही खूबसूरत और आउट क्लास चीज़ें। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। ये नंबर 2 पे आ रही है। मैं अभी आपको 3 नंबर वाली दिखा देता हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में अपनी राय लाजमी दीजिएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। वनाड़े को भी।
ये मेरे प्यारे भाई आ रही है नंबर 3 पे। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर लें अल्हम्दुलिल्लाह से, ये आप लोग चेक कर लें। असल में ये सही माने में नहीं ठहर पा रही क्योंकि इसके पाँव बांधे हुए हमने, इस वजह से, क्योंकि वीडियो सही समझ जाती है इसमें। ये आ रही है माशाल्लाह से नंबर 3 पे, प्योर गुलाबी चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह से। अभी आपको 4 नंबर वाली दिखा देता हूँ। ये मेरे दोस्तों आ रही है नंबर 4 पे। लेंथ और हाइट आप दोस्तों के सामने है, जानवर आप दोस्तों ने खुद देखने हैं कैसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। अपनी राय लाजमी दीजिएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी मेरे प्यारे भाई। अगर रेट के हवाले से बात की जाए, निहायत ही मुनासिब रेट दूंगा, ये मेरा वादा है। आज आपको इंशाल्लाह से नाराज़गी का मौका नहीं देंगे, इंशाल्लाह से अच्छी चीज़ें देंगे, क्योंकि गोट फार्मिंग करना सुन्नत है। अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग गोट फार्मिंग करें, घर में बकरियां रखने सुन्नत है, इनको देखना तक भी सवाब है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये 4 पे आ रही है, अभी आपको 5 नंबर वाली दिखाता हूँ। ये मेरे प्यारे दोस्तों आ रही है नंबर 5 पे। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर लें। ये आज आपको 24 घंटे की ऑफ़र देते हैं, जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये आपको मिल जाएंगी। ये मेरे प्यारे भाई आ रही है नंबर 5 पे। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर लें। अगर रेट के हवाले से बात की जाए, 2,70,000 रुपये का सेट मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह से। जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह, कार्गो की सर्विस भी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है, जो भाई पहले रब्ता करेगा। ये 23,000 के हिसाब से मैं बताने वाला था, 2,76,000 बनता है, लेकिन ये आपको 2,70,000 रुपये का सेट देंगे। कार्गो पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। ये आ रही है नंबर 5 पे। अभी आपको जल्दी से 6 नंबर वाली दिखा देते हैं। ये मेरे प्यारे भाई आ रही है नंबर 6 पे पठ आ रही है। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर लें अल्हम्दुलिल्लाह से। जो भाई लेना चाहे आप रब्ता करें। अभी बकरा भी आपको दिखाना है और कलर वाले 4 जानवर जो है ना वो भी दिखाने हैं। ये 6 नंबर पे आ रही है, अभी आपको 7 नंबर वाली दिखा देता हूँ। मंजन अहमद ये अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों आ रही है नंबर 7 पे, फीमेल आ रही है। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर लें, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये 7 नंबर पे आ रही है। अभी मैं आपको 8 नंबर वाला राजनपुरी बकरा दिखा के फिर आपको कलर वाला जानवर दिखा देता हूँ। ये मेरे दोस्तों आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर 8 पे, तोता शेफ में ओरिजिनल जानवर। ये अगर आप लोग 8 जानवर लेंगे, ये आपको मिलेंगे 25,000 के हिसाब से। अगर अलग लेंगे तो एक 9 यानी कि पाठ भी कलर वाली इन्हीं के साथ होगी, वो 25,000 के हिसाब से मिलेंगे। अगर वो 3 जो छोटी हैं 7-7 माह वाली, वो आपको 55,000 की मिलेंगी। अगर आप लोग पूरी लाट लेना चाहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह से, 2,70,000 रुपये का सेट मिलेगा। फाइनल एंड फिक्स प्राइस होगी, इसमें कमी पेशी नहीं होगी। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कलर वाला, ठीक है मेरे। ये मेरे प्यारे भाई 9 का सेट एक साथ होगा। अगर आप लोग अलग लेना चाहेंगे तो 25,000 के हिसाब से मिलेंगे। अगर आप लोग पूरी लाट लेना चाहेंगे, 2,70,000 रुपये की मिलेगी उन 3 के साथ। अगर आप लोग अलग अलग लेना चाहेंगे तो वो भी आपको प्राइस बता दिए। ये वाली जो पैटर्न है ये उन्हीं के साथ होगी। ये 9 आ चुकी हैं, अभी आपको 10, 11 और 12 दिखा देते। इसका प्रिंट देखें मेरे प्यारे भाई और क्वालिटी देखें, प्योर शेरा प्रिंट की आ रही माशाल्लाह से। कुदरत का राज है शेरा प्रिंट में। ये देखें ब्लैक और शेरा प्रिंट में आती है। दूसरी जो है ना वो ब्राउन में अल्हम्दुलिल्लाह से। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर लें, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये आ रही है नंबर 9 पे। अभी आप सॉरी दोस्तों नंबर 10 पे आ रही है। अभी आपको 11 और 12 वाली दिखा देते हैं। बना अभी कोई ये अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों आ रही है नंबर 11 पे। ये दोनों बहनें हैं, ये भी शेरा प्रिंट की 3 है, बल्कि एक इनके साथ और भी है। तो ये 11 पे आ रही है। अभी आपको 12 नंबर वाली दिखा देता हूँ। ये मेरे प्यारे दोस्तों आ रही है नंबर 12 पे। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती चेक कर लें। अभी आपको सारी लाट एक साथ दिखाते हैं मेरे भाई। अभी आपको दिखा रहे हैं चला फिरा के सारे ओरिजिनल तोता शेफ वाले जानवर हैं। जो भाई आपको रब्ता करेगा इंशाल्लाह से, ये 12 जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। चला फिरा के दिखाओ अहमद। इंशाल्लाह से आपकी वीडियो में पसंद आएंगे आपको। इंशाल्लाह से आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। कार्गो की सर्विस भी अल्हम्दुलिल्लाह से पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। ये देखें मेरे जान अल्हम्दुलिल्लाह से। तो वीडियो के एंड में एक ही रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर लाजमी करना।